Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. Question 2. How do annelid animals differ from arthropods? Annelids में और arthropods में हमें डिफरेंस बताना है. So जो annelids हैं उनका सर्कुलेटरी सिस्टम क्लोज्ड होता है और जो arthropods हैं उनके पास एक ओपन सर्कुलेटरी सिस्टम होता है. जो annelids हैं उनकी बॉडी बहुत सारे सेम तरीके के आइडेंटिकल सेगमेंट्स में डिवाइडेड होती है और जो आर्थ्रोपॉड्स हैं उनकी बॉडी जो है वो कुछ स्पेशलाइज्ड सेगमेंट्स में डिवाइडेड होती है. सो दीज आर टू मेन डिफरेंसेस बिटवीन annelids एंड आर्थ्रोपॉड्स.